उर्दू टीचर के सामीन, अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम बात करेंगे नरगिसियत के बारे में सामीन एक कदीम यूनानी किस्सा कहानियों में नारसी सस का एक किरदार मिलता है ये एक खूबसूरत नौजवान था जो किसी सफर पर जा रहा था रास्ते में उसे एक शफा पानी का चश्मा नजर आया पानी पीने के लिए जो ही वो झुका उसे चश्मा के शफा पानी में अपना अक्स नजर आया उसे अपनी सूरत इस कदर खूबसूरत और दिल फरेब नजर आई कि वो उसे देखता रह गया न उसे पानी पीने का होश रहा न चलने का कहा जाता है कि वो वही बैठा रहा यहाँ तक कि वही दम तोड़ गया उसका जिस्म नरगिस के पौधे में बदल गया और ये नरगिस का फूल सतह आप पर झुका हुआ था ऐसे शख्स के लिए नरगिसियत का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जो अपनी मोहब्बत में गिरफ्तार हो ये औरत भी हो सकती है है। और मर्द भी जो मर्द या औरत आईने में अपना अक्स देकर बहुत खुश हो जाए और अपने खदोखाल की तारीफें करके असुदगी हासिल करे वो नरगसी कहलाएगा नरग्सीत के हवाले से मशहूर मुफक्र फ्राइड का कहना है कि नरगसियत एक जहनी बीमारी है ऐसा शख्स दुनियावी मामला से दिलचस्पी खो देता है उसे लोगों से लगाव रहता है न ही इर्द गिर्द के हालात वाक़ात से वो खारजी माहौल से कटकर अपने ही अफकार में मगन हो जाता है बकौल फ्राइड ऐसे शख्स की दिलचस्पी बैरूनी दुनिया से कटकर अपने ही अफकार की तरफ पूरी तरह मबजूल हो जाती है इस बीमारी के मुतद इसबाब भी हो सकते हैं जैसा के नाकाम इश्क ना मसाइद, व समाजी हालात किसी फर्द या अफराद की बेवफाई और धोखा वगैरह अक्सर लोगों में किसी हद तक नरगसी रुझानत होते हैं ताहम उन्हें नफसियाती मरीज नहीं कहा जा सकता फ्राइड के मुताबिक नर्गसीयत हर शख्स में किसी हद तक मौजूद होती है ताहम बाज़ लोगों में ये इंतहाई गालिब रहती है यहाँ तक के मर्ज की शिकल इख्तियार करती है